यह फोर्ड 36 फुल मॉडिफाई करा रखा है बहु अकबरपुर गांव में, रोहतक डिस्ट्रिक्ट में। अलॉय व्हील देख लो, ट्रैक्टर के पिछले टायर देख लो, फाइबर छतरी रैक सब कुछ देख लो। पावर स्टीयरिंग बनवा रखा है ट्रैक्टर यो। देख लो भाई, देख लो थरा कर ट्रैक्टर में भी। जो ट्रैक्टर है इसका मीटर भी चेंज कर रखा हुआ है। यो ट्रैक्टर पर देख लो थरा गई है।